जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं डिफेंस ज्ञान यूट्यूब चैनल। आज हम जानेंगे वेक्टर सब मशीन गन के बारे में, जो कि काफ़ी बेहतरीन और काफ़ी टिकाऊ और काफ़ी अच्छी सब मशीन गन है। इसको पबजी जो गेम है उसमें भी दिखाया गया है। अगर ये पबजी गेम में दिखाई गई है तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी सब मशीन गन होगी, क्योंकि जो पबजी गेम में वेपन्स लिए गए हैं वो काफ़ी ज़्यादा अपने अपने फील्ड में फेमस है। तो आज हम इसी के बारे में जानेंगे, तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को पूरी अंत तक देखें। वेक्टर का पूरा नाम क्रिस वेक्टर है और ये एक तरीके से सब मशीन गन है। इसकी जो मैन्युफैक्चर की बात करें तो वो है क्रिस वेक्टर इंक, जो कि यूएसए की कंपनी है। बात करें इसके वजन की, जो इसमें जो वजन है वो है 2.7 किलोग्राम। बात करें इसकी लेंथ की, इसकी जो लेंथ है वो है 24.3 इंचेस। अगर बात करें इसके बैरल लेंथ की तो इसकी जो बैरल लेंथ है वो है 5.5 इंच। और ये जो सब मशीन गन है काफ़ी ज़्यादा हल्की है और काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल है, इसी वजह से ये दुनिया भर में काफ़ी ज़्यादा फेमस है। आप जानते हैं क्रिस वेक्टर सब मशीन गन में जो बुलेट यूज होता है उसके बारे में। वेक्टर में जो कार्ट्रिज यानी बुलेट यूज होता है उसके कैलिबर की बात करें तो इसमें 0.45 ACP कैलिबर का बुलेट यूज होता है। ACP मतलब ऑटोमेटिक कोल्ट पिस्टल के लिए ये डेवलप किया गया था बुलेट। और कोल्ट जो पिस्टल होती है वो काफ़ी फेमस पिस्टल है, तो उसी का जो कैलिबर इसमें यूज होता है। वैसे 9mm में भी वेक्टर आती है और 10mm में भी वेक्टर उपलब्ध है। कई अन्य मॉडल भी हैं जिनमें जो बुलेट कैलिबर है वो डिफरेंट यूज हो। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यार प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए डिफेंस और हथियारों से जुड़ी वीडियो लाते रहते हैं। अगर आप भी हथियारों के शौकीन हैं और आप भी इंडियन आर्मी के या किसी भी प्रकार के वेपन सिस्टम के बारे में जानने के इच्छुक हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबाएं। दोस्तों आप जानते हैं किस एक्शन पे बुलेट को फायर करती है। ये ब्लो बैक डिलेड सिस्टम पे बुलेट को फायर करती है और ये काफी तेजी से बुलेट को फायर करती है। अगर बात करें इसके रेट ऑफ फायर की तो ये 1 मिनट में 1200 बुलेट को फायर कर सकती है। तो इसका जो रेट ऑफ फायर है वो बहुत ही ज्यादा है। और शुरुआत के कुछ जो प्रोटोटाइप बनाए गए थे उनका रेट ऑफ फायर तो 1500 राउंड पर मिनट था। आप सोच सकते हैं एक तरीके से मशीन गन की तरह काम करती है। अगर 1500 राउंड 1 मिनट में फायर कर सकती है तो सोच सकते हैं कितना ज्यादा रेट ऑफ फायर है। इसका बात करें क्रिस वेक्टर की इफेक्टिव फायरिंग रेंज की, जो वेक्टर सब मशीन गन है इसकी जो इफेक्टिव फायरिंग रेंज है वो है 50 मीटर। बात करें इसमें जो मैगजीन यूज होती है उसमें कितने बुलेट आते हैं, तो इसमें जो मैगजीन यूज होती है उसमें 25 बुलेट आ जाते हैं। तो ये काफी ज्यादा अच्छी मैगजीन कह सकते हैं कि एक तरीके से 25 राउंड उसमें आ जाते हैं। पूछते हैं आपसे क्वेश्चन, आपकी फेवरेट सब मशीन गन कौन सी है? प्लीज कमेंट करके हमें जरूर बताएं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिए और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिए। और प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आप डिफेंस और हथियारों से जुड़ी वीडियो देख पाए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।